दोस्तों दुनिया के सारे वैज्ञानिक हैरान है क्योंकि पृथ्वी से ऐसे कैसी आवाज आ रही है और अपनी पृथ्वी अपने से क्या कहना चाहती है। तो सबसे पहले हम सुनते हैं सारे प्लेनेट की आवाज। सबसे पहले सन की मरकरी, जिसकी आवाज बहुत डरावनी है, सुनिए। नंबर 3 पर है वीनस, जिसकी आवाज सुन के आपके कान फटे के फटे रह जाएंगे। नंबर 4 पर है जुपिटर, जो अपने सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह है। चलो सुनते हैं इसकी आवाज। चलो दोस्तों आखिर में सुनते हैं पृथ्वी की आवाज। तो सबसे पहले इस वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और देखते हैं पृथ्वी हमारे से क्या कहना चाहती है। सुनिए।